हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैंने फ़्लिपकार्ट से एक वॉल डेकोर मंगवाया था जो फ़्लिपकार्ट का बहुत ही अच्छा शोपीस और अच्छी रेटिंग के साथ भी था। बट सीरियसली गाइस, मैंने इसको पहले से ही निकाल के मैंने अनबॉक्सिंग करके रखा हुआ है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड है। इस कवर से बाहर आने में बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्टीज़ फेस हो रही हैं। सो ये है, ये 3 पीस डेकोर सेट है, वॉल पे हैंग कर सकते हैं एंड इसके साथ ये ड्रिलिंग पे दिया गया है। बट जहाँ तक मुझे पता है ना, इसका ये जो पेंट है ये छूट सा रहा है एंड मतलब मुझे लगता है फ्रेश ये देखिए दिस साइड, दिस वन। तो मुझे लगता है ना इन लोगों ने अभी फ्रेश पेंट करके मुझे भेज दिया और ये थोड़ा सा स्टिकी भी है एंड इसमें 3 पीसेस हैं। बट एक इसका डिसएडवांटेज मुझे ये लगा कि इन लोगों ने ये 1 2 3 तो भेज दिया, सिर्फ एक इसके सपोर्ट पे। आई मीन टू से इसको पॉलीथीन से, पोलो बैग से रैप करना चाहिए था, फिर आगे करना चाहिए था। सो आई एम वेरी मतलब ठीक है यार, मुझे अच्छा नहीं लगा ऑल ओवर। सो मैं इसको वापस रिटर्न के लिए देने वाली हूँ। देन वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।